जंगल में एक बड़ा हाथी रहता था। उसके गले में एक छोटी सी घंटी बंधी थी। हाथी सोचता, मैं इतना बड़ा हूँ, इस छोटी घंटी का क्या काम? एक रात जंगल में आग लग गई। हाथी दौड़ने लगा। घंटी जोर जोर से बजी। सब जानवर जाग गए। सब सुरक्षित भाग निकले। सुबह हाथी ने घंटी को देखा और मुस्कुराया। छोटी चीज भी बड़े काम की हो सकती है।